मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के फजल करम से शुरू करते हैं आज की वीडियो। लेटेस्ट वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन का ज़रूर दबाएं ताकि न्यू आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आज मैं मौजूद हूँ मलिक कैटल फार्म G-11 पे। आइए आज आपको इनकी 2021 की कलेक्शन के कुर्बानी के जानवर सारे दिखाते हैं जी माशाल्लाह। जो न्यू व्यूवर्स आते हैं मेरे चैनल पे, काइंडली उन सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी डिटेल वीडियोस मिलती रहा करें। मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका है जिसमें थोड़ा सा वीडियो का रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा तो आप सबसे